राधे राधे दोस्तों, चलिए एक नए वीडियो में आप लोगों को स्वागत करता हूं। और वो वीडियो है हरन फल के ऊपर, और उसको आयुर्वेद में एक रानी का दर्जा भी दिया गया है। तो बिना देरी किए चलते हैं उस वीडियो की ओर और आप लोगों को दिखाते हैं उसका पेस्ट कैसे बनता है और वो उपयोगी कैसे होता है। तो साधारण सा हम लोगों ने एक ट्रिक करके, तो चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा पर। और ये आवाज़ भी आप लोगों को सुनने को मिल रहा होगा, हम लोग वहाँ जाके शूट किया हूँ और आप लोगों को दिखाने के लिए। साथ साथ में पंछियों का चहचहाहट और आवाज़ भी एंजॉय कीजिए। तो ये है हरन का पेड़, इस टाइप का दिखने में है, कुछ ऐसे दिखता है, देखिए। तो ये है पेड़, हरन का पेड़। चलिए फल भी दिखाते हैं। ये है फल, दिखने में कुछ ऐसा है, ये देखिए ऐसा है। ये एक सूखा हुआ है और एक थोड़ा सा सूखा है, तो कच्चा टाइप का एक। चलिए इसके पेस्ट भी बना के दिखाते हैं, पत्थर पे कैसे घिस के बनाया जाता है पेस्ट। तो इस टाइप से घिस लेंगे, ये देखिए ऐसे। इसके ये देखिए पेस्ट ऐसे बन जाता है। इसके स्किन पे लगा सकते हैं, जहाँ जख्म हुआ रहता है, कहीं चोट लगा हुआ रहता है ना, उसमें ये बहुत उपयोगी होता है। और ये खांसी के लिए भी यूज़ किया जाता है। ये खांसी, जैसे पुराने खांसी रह गया तो उसके ये चूर्ण बनता है। और इसका जो छोटा छोटा बीज रहता है, छोटा जो शुरुआत में रहता है, उसका ज़्यादा वो उपयोगी होता है। वो पाउडर बनता है, उसका पीस के बनाया जाता है। ये देखिए ऐसे हो जाता है, बिल्कुल हाथ चिपचिपी जैसा लगने लगता है ऐसे घिसने पर। ये पत्थर से तोड़ के देखते हैं इसको एक। और ये है बीज इसका, ये देखिए ऐसे दिखने में है इसका बीज। ये सूख गया ना पूरी तरह से, मतलब पक गया है, बड़ा हो गया ये हरन का फल। तो ये इससे गुठली निकलता है, देखिए ऐसे। पत्थर से तोड़ के निकालने के बाद में ऐसे देखिए ये ऐसे निकल जाता है। थोड़ा सा ये सूखा टाइप का है, इसलिए ये निकल गया, नहीं तो नहीं निकलता ये पूरा तरह से इस तरह। ये गुठली कहीं ये उगा सकते हैं, लगा सकते हैं इसको पेड़ लगाने के लिए, देखिए ऐसे। सिलबट्टा नहीं था अपने पास, तो ये जंगल का ये जो पत्थर है छोटा सा, इसमें हमने घिस के आप लोगों को दिखाया। और बाकी सिलबट्टे टाइप का जो पत्थर होता है, उसमें घिसने पर कुछ अच्छा निकल के आएगा रिजल्ट, पतला पीस आएगा। ये थोड़ा सा मोटा मोटा सा रह गया ये देखिए ऐसे। ऐसे घिस के हम लोगों ने पेस्ट बनाया है, और ये स्किन पे यूज़ करने के लिए बहुत अच्छा है। ये जंगल में नदी है, वहाँ जाके हाथ धोएं। ये नाला टाइप का दिखने में लग रहा होगा आप लोगों को, पर ये नदी का किनारा है। यहाँ पर किनारे में जाके बैठ के धो रहे हैं हाथ। जड़ी बूटियों का वीडियो इसी चैनल पे और आएगा, देखने को मिलेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अच्छा लगा होगा तो।